हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू डिजिटल कुक हाउस। सर्दी खांसी दूर रखने के लिए हम बनाएंगे 100% नेचुरल काढ़ा। ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बर्तन में हम ऐड करेंगे 3 कप पानी। मैं यहाँ 2 कप काढ़ा बना रही हूँ, इसलिए मैं 3 कप पानी ऐड करूँगी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून लौंग और थोड़ा सा नाइजेला सीड्स, जिसे हम कलौंजी भी कहते हैं। एक छोटा टुकड़ा सिनेमन स्टिक, 9 से 10 तुलसी के पत्ते। अब ऐड करेंगे कुटी हुई अदरक। ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, जिसे मैंने कूट लिया था। अब हम इसे 6 से 7 मिनट तक पकाएंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बाकी के इंग्रेडिएंट्स। तो ये बहुत ही अच्छा काढ़ा है आपकी हेल्थ के लिए। जो लौंग हमने इसमें डाले हैं, इट्स हाई इन एंटीऑक्सीडेंट्स। जो तुलसी हमने डाली है, वो भी अस्थमा, फ्लू, कोल्ड और कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आप देखिए, इसे मैंने 7 से 8 मिनट के लिए पकाया है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी पिंक सॉल्ट, हाफ टी स्पून। मैंने इसे 5 से 6 मिनट के लिए पकाया है, बट इस पॉइंट पे भी इसका जो कलर है वो हल्का सा है, इसलिए हम इसे और पकाएंगे। लास्ट में मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़ा सा नींबू का रस। इस पॉइंट पे आप इसमें मिठास के लिए गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ गुड़ नहीं ऐड करूंगी, मैं हनी का इस्तेमाल करूंगी। ये देखिए, हमारा काढ़ा अब पक चुका है। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। इसे हम एक छन्नी की मदद से स्ट्रेन कर लेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे हनी के साथ। अब मैं इसमें ऐड करूंगी 2 टीस्पून हनी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जनरली हम जो काढ़ा बनाते हैं वो पीने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, बट ये काढ़े में स्वाद भी है। तो जब भी आपको कोल्ड हो, कॉफ हो, आप ये काढ़ा बना के पी सकते हैं और ये आपको बहुत ही राहत देगा और आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग बनाएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये काढ़ा रेसिपी पसंद आएगी और ये आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।